एक नौजवान चपरासी की नौकरी के लिए माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के दफ़्तर इंटरव्यू देने गया कंपनी के मैनेजर ने सबसे पहले उससे कुछ सवाल पूछे उसके बाद उसे एक जगह ले गया उसने कहा कि इस जगह को साफ करो उस नौजवान ने इस जगह को साफ किया फिर फैसला करने का वक्त आया मैनेजर ने कहा ठीक है हम आपको नौकरी पर रख लेते हैं हाँ आप हमें अपना ईमेल एड्रेस दे दें ताकि जब आपकी ज़रूरत पड़ेगी तो आपको ईमेल करेंगे और आप जाकर वहाँ पर काम करेंगे तो इस नौजवान ने कहा कि मेरे पास न कंप्यूटर है न ई मेल एड्रेस है तो मैनेजर ने कहा अगर आपके पास ईमेल मेल एड्रेस नहीं है तो हम हाँ आपको नौकरी पे नहीं रख सकते माजरत ये नौजवान मायूस होकर दफ्तर से निकल गया थोड़ा सा परेशान भी हुआ खैर बाजार चला गया वहाँ पर थोड़ा घूम रहा था तो उसके दिमाग में एक आइडिया आ गया उसके जेब में सिर्फ और सिर्फ दस डॉलर थे दस डॉलर थे उसके जेब में हो गया होल सेल वाले दुकान वहाँ से कुछ किलोने उसने खरीदे कुछ किलोने खरीदे फिर बाजार जाकर एक कोने पे बैठ गया और खिलौने बेचने लगा शाम तक इसने वो सारे खिलौने बेच दिए फिर दूसरा दिन भी वो चला गया वहाँ पर सामान ख़रीदे और फिर वहाँ पर जाकर उन्होंने बेच दिए तीन दिन के बाद इसने अपने पैसे गिने तो तीन दिन के बाद इसके पैसे 160 डॉलर हुए थे फिर इसने सोचा अगर मैं इतना कमा सकता हूं तो मुझे नौकरी करने की क्या जरूरत है तब वो हर दिन सुबह सवेरे निकलता और रात को देर से कराता आठ दिन सुबह सवेरे निकलता और रात को देर से घर आता कुछ वक्त के बाद उसने एक छोटा सी छोटा सी गाड़ी खरीदा रक्षा टाइप का तो फिर रक्षे में सामान रख कर किली वगैरह को बेचना शुरू किया उसके बाद उसके पास पैसे आ गए उसने एक थोड़ा सा बड़ा गाड़ी खरीदा कुछ वक्त के बाद उसने एक कंपनी खोला पांच साल के बाद वो एक सुपर मार्केट का मालिक बन गया एक दिन उसने सोचा अब मेरे पास पैसे बहुत है क्यों ना मैं जाकर अपना और अपने बच्चों का इंश्योरेंस करा इंश्योरेंस कंपनी वाले के साथ उसने बात की तो इंश्योरेंस कंपनी वालों ने उनके अपने दफ्तर बुलाए ताकि वो एक फॉर्म भर दे ये इंश्योरेंस कंपनी वालों के दफ्तर गया वहां पर फॉर्म वगैरह भर दिए इंश्योरेंस कंपनी वाले ने से कहा कि आप अपना ईमेल एड्रेस यहां पर लिखिए तो इस नौजवान ने कहा कि मेरे पास ईमेल एड्रेस नहीं है तो इंश्योरेंस वालों ने कहा कि इस सदी में कंप्यूटर का जमाना है और आपके पास ईमेल एड्रेस ही नहीं है अगर आपके पास ईमेल एड्रेस होता तो आप जानते कहां पहुंच जाते का मुझे पता है मैं कहा पहुंच जाता अगर मेरे पास ईमेल एड्रेस होता आज मैं मैक्रोसॉफ्ट कंपनी वालों का चपड़ासी होता होता इस कहानी का कहने का मकसद ये है कि आज से काम करना शुरू करो आज से मार्केट में कदम रखो पांच साल के बाद आप हाँ भी किसी सुपर मार्केट के मालिक होंगे अगर आप हाँ छपरासी करी की नौकरी के पीछे पड़ेंगे तो जिंदगी भर आप छपरासी ही रहेंगे बाकी बहुत सोचिए